हेलो फ्रेंड्स, हमारी कार में लगा होता है एक O2 सेंसर, ऑक्सीजन को सेंस करने वाला सेंसर। और जब कभी इसमें प्रॉब्लम आती है, आपकी गाड़ी का माइलेज खराब हो जाता है, गाड़ी से आपको व्हाइट स्मोक देखने को मिलता है, गाड़ी के अंदर मिसफायर भी फील होती है। कई बार लोग बहुत सारी चीजें चेक कर लेते हैं, लेकिन उस छोटे से सेंसर को छोड़ देते हैं। आज मैं आपको वो सेंसर की लोकेशन दिखा देता हूं और किसी भी कार में वो कहां मिलेगा वो भी बता दूंगा। सबसे पहले देखिए जी, ये है इंजन की जो एग्जॉस्ट लाइन होती है, जहां से एग्जॉस्ट निकल रहा है, धुआं निकल रहा है, वहां पे सबसे पहले माउंट होगा यहाँ पर O2 सेंसर। और ये O2 सेंसर कुछ गाड़ियों में एक और कुछ गाड़ियों में दो आते हैं। O2 सेंसर नंबर 1 और इसके नीचे लगा होता है O2 सेंसर नंबर 2। कैटालिटिक कन्वर्टर से एक पहले और एक बाद में। ये दोनों सेंसर अगर खराब हो जाएं या कहीं वायर डिस्कनेक्ट हो जाए तो उस कंडीशन में आपको मिसफायर, लो माइलेज और व्हाइट स्मोक जैसी प्रॉब्लम मिल सकती है। छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, लेकिन मौका पड़ने पे आपके बहुत काम आएगी। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो यहाँ पे लाइक जरूर कर दीजिए।